हेलो एवरीवन, वेलकम टू लाइव का डाटा रिकवरी। देखिए हमारे पास एक सीगेट रोजवुड ड्राइव आई थी। कस्टमर का प्रॉब्लम था, ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आ रहा है। देन हम लोग सॉफ्टवेयर से चेक करने के बाद साउंड आ रहा था। देन हम लोग इसको क्लीन रूम लैब में ओपन करें लाइव का डाटा रिकवरी में। देखिए हमारा एक क्लीन रूम है, हम लोग इसको क्लीन रूम लैब में ओपन करें। देखिए ओपन करने के बाद इसमें टॉप लेटर पे फुल डस्ट था। देखिए डस्ट कैसा आता मीन्स अगर आप ज़्यादा पावर देके क्लिकिंग साउंड आने के बाद भी अगर आप पावर देंगे तो नीचे स्क्रैच पड़ के ऊपर डस्ट आता है। तो देखिए डाउन प्लटर पे स्क्रैच भी हो सकता है। तो देखिए हम लोग इसका स्पेशल टूल आता है, स्पेशल टूल से हम लोग इसका हेड रिमूव करें। तो देखिए आप हेड रिमूव स्पेशल टूल से हेड रिमूव करने के बाद देखिए माइक्रोस्कोप में चेक करते हैं हम लोग स्क्रैचेस सही है नहीं है। अगर आपको कभी भी ऐसा प्रॉब्लम आया है, अगर आपका ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आ रहा है, अगर आपके ड्राइव में डिटेक्शन नहीं है, आप लोग लाइव का डाटा रिकवरी विजिट करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग लाइव का डाटा रिकवरी।